हरे कृष्णा। प्रिय दर्शकों, आज हम भगवत गीता के अध्याय 10 श्लोक 12 और 13 का सरल सार समझेंगे। पिछले श्लोकों में भगवान श्री कृष्ण ने बताया था कि जो भक्त प्रेम पूर्वक उनकी भक्ति करते हैं उन्हें वे स्वयं बुद्धि योग देते हैं और उनके हृदय में ज्ञान का दीपक जलाकर अज्ञान को दूर कर देते हैं। अब उसी दिव्य अनुभव के बाद अर्जुन के मन में कोई संदेह नहीं रह जाता है। वह केवल शिष्य के रूप में प्रश्न नहीं करते बल्कि गहरी श्रद्धा के साथ भगवान श्री कृष्ण के वास्तविक स्वरूप का गुणगान करते हैं। यही भाव आज के श्लोक 12 और 13 में प्रकट होता है। प्रिय दर्शकों, अगर स्वयं अर्जुन भगवान श्री कृष्ण को पहचानने में समय लगा तो हम उन्हें कैसे पहचानें? आज के इन दोनों श्लोकों में अर्जुन स्वयं श्री कृष्ण की दिव्यता का वर्णन करते हैं, जो हमारी श्रद्धा को और भी गहरा कर देता है। आइए जानते हैं। श्लोक 12 में अर्जुन कहते हैं, हे कृष्ण, आप ही परम ब्रह्म हो, सबका सर्वोच्च आश्रय हो। आप सबसे पवित्र, सनातन, दिव्य, सभी देवताओं के भी आदिकरण हो, जन्म रहित और सर्वव्यापी हो। जैसे सूर्य निकलने पर अंधकार समाप्त हो जाता है, उसी प्रकार भगवान का ज्ञान और स्मरण हमारे जीवन के अज्ञान और भय को दूर कर देता है। श्लोक 13 में अर्जुन कहते हैं, हे प्रभु, केवल मैं ही नहीं बल्कि नारद, व्यास, असित और देवल जैसे महान ऋषि भी आपको परम सत्य मानते हैं और अब आप स्वयं ही मुझे यही सत्य बता रहे हैं। जैसे किसी महान वैज्ञानिक की खोज को अनेक विशेषज्ञ सत्यापित कर देते हैं, यानी मोहर लगा देते हैं, तो उस पर विश्वास और भी मजबूत हो जाता है। उसी प्रकार अनेक महर्षियों की वाणी और स्वयं श्री कृष्ण के वचन अर्जुन के विश्वास को अटल बना देती है। प्रिय दर्शकों, इन दोनों श्लोकों से हमें यही सीख मिलती है कि भगवान को केवल आस्था से नहीं बल्कि महापुरुषों के ज्ञान और उनके अपने वचनों से भी पहचाना जा सकता है। जब विश्वास ज्ञान के साथ जुड़ जाता है तब भक्ति अटूट बन जाती है। प्रिय दर्शकों, यदि आपको आज का ये गीता ज्ञान प्रेरणादायक लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने प्रियजनों के साथ साझा करें और श्रीमद् भगवत गीता के अमूल्य ज्ञान से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक और ऐसे ही श्लोक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, गीता का ज्ञान बढ़ाते रहें। श्री कृष्ण की कृपा आप पर और आपके परिवार पर हमेशा बनी रहे। जय श्री कृष्ण।